हाय दोस्तों, आपके अपने YouTube चैनल पर एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। आज का हमारा देसी नुस्खा खांसी से संबंधित है। खांसी दो तरह की होती है, एक होती है सूखी खांसी और एक होती है गीली खांसी। यदि हम दोनों खांसी को कंपेयर करें तो सूखी खांसी ज़्यादा कष्टदायक होती है। ड्राई कफ मीन्स सूखी खांसी, इसके कई कारण हो सकते हैं जिसमें सर्दी, जुखाम, फीवर ये सभी प्रमुख हैं। सूखी खांसी का कारण एक एलर्जी भी हो सकता है। लगातार धूल, मिट्टी, प्रदूषण वाली जगह में के संपर्क में रहने के कारण ये समस्या होती है। जो लोग अधिक धूम्रपान करते हैं उन्हें भी सूखी खांसी की समस्या होती है। बहुत से लोगों को तनाव व चिंता में लंबे समय तक रहने से सांसें तेज चलती हैं, सांसें अनियंत्रित होने लगती हैं। इससे सूखी खांसी की समस्या उत्पन्न होती है। आसपास का वातावरण लगातार प्रदूषित होने और हमारे शरीर का उस वातावरण से संपर्क में रहने के कारण सांस में तकलीफ होती है। इससे भी सूखी खांसी की समस्या होती है। तो दोस्तों, ये थे सूखी खांसी के कुछ कारण व लक्षण। तो आइए जान लेते हैं इसको ठीक करने के कुछ आसान से नुस्खे। नुस्खा नंबर 1, आधा चम्मच पान का रस 1 चम्मच शहद के रस में मिला लें और इसका नियमित रूप से सेवन करें। इसके सेवन से खांसी में आराम मिलता है। ये सेवन आप 2 से 3 बार एक दिन में कर सकते हैं। इसका सेवन 1 सप्ताह तक करें, इससे आपकी खांसी ठीक हो जाएगी। नुस्खा नंबर 2, 1 चम्मच अदरक का रस 1 चम्मच शहद का रस दोनों को मिलाकर इसका नियमित रूप से सेवन करें। इसका सेवन आप 1 से 2 हफ्ते तक कर सकते हैं। इससे जल्द ही खांसी में आराम मिलेगा। नुस्खा नंबर 3, आधी चम्मच सौंठ 2 से 3 इलायची का पाउडर 1 चम्मच शहद के साथ मिला लें। इसका सेवन आप नियमित रूप से करें। इससे पुराने से पुराना आपके जो कफ जमा है वो और खांसी दोनों में ही आराम मिलेगा। इसका सेवन आप 1 से 2 हफ्ते तक कर सकते हैं। नुस्खा नंबर 4, 1 चुटकी काली मिर्च का पाउडर, उसमें थोड़ा सा गुड़ मिला लें। गुड़ आप थोड़ा सा स्वाद अनुसार मिला सकते हैं। इसको खाने से खांसी में आराम मिलेगा। काली मिर्च के पाउडर को आप गुड़ में मिक्स करके एक चने के बराबर इसकी आप गोली बना लें, उसका सेवन करें। इसका सेवन आप 1 हफ्ते तक कर सकते हैं। इससे भी खांसी की समस्या से निजात मिलता है। तो दोस्तों, ये थे खांसी को ठीक करने के कुछ आसान से उपाय। यदि आपको मेरे ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें और प्लीज़ बेल आइकन भी दबा दें ताकि आपको मेरे अगले वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। धन्यवाद।